معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. کچھ سننے سنانے سے پہلے آئیے ہم سب مل کر اپنے آقا و مولا مدینے کے تاجدار احمد مختار روحی فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بےکسبانہ میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کریں. پڑھیں باواز بلند، اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم. اللہ تعالی نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم پر یہ احسان عظیم فرمایا کہ ہم رمضان المبارک کا یہ پرفیض پر نور مہینہ محسوس کر رہے ہیں، اسے پا گئے ہیں. رمضان المبارک کی ہر ہر گھڑی، پل پل، یہ انتہائی قیمتی اور انتہائی مبارک ہے. اس سے بڑی اور بات کیا ہو سکتی ہے کہ اس کا ہر آنے والا دن پچھلے دن سے بہتر ہوتا چلا جاتا ہے، ثواب بڑھتا جا رہا ہے، جنتیوں کی تعداد بڑھتی جاتی ہے، جہنمیوں کی تعداد میں کمی ہونے لگتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ رمضان، یہ ماہ مبارک مسلمانوں کو اکٹھا کر دیتا ہے، مسلمانوں کو محبت پر، ایک جٹ رہنے پر اور ایک ساتھ مل کر عبادت کرنے پر جمع کر دیتا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا ہم لوگ انتہائی اس کی تمنا کرتے رہتے ہیں اور کوشش کرتے رہتے ہیں کہ کسی طریقے سے مسلمانوں سے مسجد آباد رہیں اور سب مل جل کر ایک ساتھ رہیں. اور یہ سب چیزیں ہم ماہ مبارک میں بڑی آسانی سے دیکھتے ہیں کہ مسجدیں آباد رہتی ہیں. صرف یہی نہیں کہ نماز کے وقت لوگ رہتے ہیں، بلکہ قرآن عظیم کی تلاوت اور دیگر دوسرے وظیفے وغیرہ مسلمان مسجدوں میں کرتے نظر آتے ہیں. یہ مسلمانوں کا مسجدوں سے جڑنا، یہ تو ایمان ہی کی نشانی ہے، بلکہ قرآن عظیم میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مسجدیں وہ آباد کرتا ہے جس کو اللہ پر ایمان ہے اور آخرت پر ایمان ہے. اور قرآن عظیم میں بیان فرمایا گیا کہ جو لوگ مسجدوں کو آباد نہیں کرتے وہ سخت عذاب کے گرفتار ہوں گے. مسجدوں کی آبادی سے مطلب یہی ہوتا ہے کہ لوگ مسجد میں جائیں اور وہاں جا کر کے نماز پڑھیں تاکہ مسجد آباد ہو جائے. تو مسجد کو آباد کرنے والے کے لیے جنت کی بشارت ہے، جنت کی خوشخبری ہے، اور مسجد کو ویران کرنے والے کے لیے جہنم کا وعدہ دیا، جہنم کی وعید سنائی گئی ہے. خیر، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جس طرح سے آخر وہی کاروبار اور وہی ساری ضرورتیں اب بھی ہیں، سب کچھ وہی ہے، صرف ماہ مبارک بدلا ہے، ایک مہینہ الگ آیا ہے، لیکن ہمارا جو روزانہ کا ڈیلی جو روٹین تھا، جو ہمارا روزانہ کے کام تھے، وہ وہی ہیں. 11 مہینے ہم انہی بہانوں سے، انہی کاموں کی وجہ سے مسجد میں شرکت نہیں کر پاتے، لیکن یہی رمضان المبارک ہے. ہم 17 رکعت پر 20 رکعت اور بھی پڑھ لیتے ہیں عشاء میں، اور مزید عبادتیں کر لیتے ہیں. آخر ایسا کیسے ہوتا ہے؟ اور کیا ہم اچھا خاصا وقت دینے
की वजह से हमारा कारोबार चौपट हो जाता है या हमें कोई नुकसान पहुंच जाता है, हरगिज़ नहीं, बल्कि हमारे रिस्क में और तरक्की हो जाती है और बढ़ोतरी हो जाती है, हमारी हर चीज़ बढ़ने लगती है, हमारा सुकून बढ़ने लगता है, हमें एक किस्म का एक तरह का इत्मीनान और सुकून महसूस होता है। हालांकि हमारा डेली रूटीन वही है, बस फ़र्क इतना हुआ है कि हम इबादत ज़्यादा करने लगे हैं, हम मस्जिद से ज़्यादा जुड़ गए, कुरान सुनने लगे हैं, कुरान पढ़ने लगे हैं। बस एक महीना, 11 महीने हम नाफरमानी करते रहे, अल्लाह की बातों पर हम कान नहीं धरते, लेकिन एक महीना हमने अपने रब की तरफ तवज्जो की तो रब ने हमें हमारे गुमान से ज़्यादा अता फरमाया। हम अच्छे से अच्छा खा लेते हैं, अच्छे से अच्छा पहन लेते हैं, हम अपने माहौल को अगर देखें तो सब कुछ अच्छा हो रहा है। बहरहाल, लेकिन हमें आज इस बात पर गुफ्तगू करनी है, रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक से तो बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो हमें मालूम होने चाहिए, लेकिन पहले पहले जिस मसले को मैं आपके सामने रखूँगा वो ज़कात का मसला है। और ज़कात का मसला रमज़ान के मसाइल से पहले क्यों रखेंगे, अभी आपको खुद समझ में आ जाएगा। अल्लाह ताला ने कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाया, इन इद्दत अश्शुहूर इंद अल्लाह 12 शहर, अल्लाह के नज़दीक महीने 12 हैं, फी किताबिल्लाह, अल्लाह की किताब में, यौम खलक अस्समावाति वल अर्द, जिस दिन अल्लाह ने ज़मीन व आसमान को पैदा फरमाया उस दिन से महीने 12 हैं। और वो 12 महीने कौन से हैं, मुहर्रम से लेकर ज़िलहिज्जा तक, पहला महीना जिसको हम लोग कहते हैं चांद का महीना या कह लें अरबी महीना, मुहर्रम का पहला महीना, दूसरा आखिरी महीना ज़िलहिज्जा। तो अब ये 12 जो महीने हैं, ये 12 महीने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस दिन पैदा फरमाए जिस दिन ज़मीन व आसमान पैदा किए गए। इसी वजह से हम दीनी मामलात में, ज़्यादातर दीनी मामलात में चांद का एतबार करते हैं, हमारे रोज़ा और ईद और बकरीद और ज़कात, ये सब चीज़ें चांद पर डिपेंड हैं, चांद की तारीखों पर डिपेंड हैं। और इस सब मामलों में हम अंग्रेज़ी तारीख को नहीं ले सकते। जब आपने ये जान लिया कि अल्लाह ताला के यहाँ जो 12 महीने हैं वो यही अरबी या चांद के महीने हैं, इन्हीं का एतबार किया जाता है, तो अब एक सीधा सा मसला यह है कि हम अपनी ज़कात में भी अंग्रेज़ी के बजाय चांद के महीनों का ख्याल करेंगे और करना चाहिए, वाजिब है। ऐसा नहीं है कि करना ना करना अब दोनों बराबर है, ये ऑप्शनल है, ऐसा नहीं, बल्कि हमें अरबी महीनों का ही ध्यान रखना चाहिए। और उसकी वजह बिल्कुल साफ है, अरबी महीने 360 दिन के होते हैं और फरवरी वगैरह ये 365 दिन के होते हैं। अब हर साल फर्क होता जाएगा, हमें ज़कात निकालनी कब होती है, हमें ज़कात निकालनी है शुरू वो दिन जिस दिन हम मालिक निसाब हुए। मान लीजिए आज के दिन, आज पहला रमज़ान है, आज के दिन हमें इतना माल और इतनी दौलत मिली कि हम मालिक निसाब हो सकते हैं। अब मालिक निसाब कब होंगे ये हम अभी बताएंगे। अब इस पर एक साल गुजर गया, एक साल गुजरेगा कब, जब पहला रमज़ान फिर आ जाएगा। तो अगर एक रमज़ान से एक रमज़ान के दिन लें तो ये कम होंगे, यही अगर अंग्रेज़ी के दिन हम लें तो ये बढ़ जाएगा साल। तो अगर हमने अंग्रेज़ी का एतबार किया तो हम 5 दिन या 10 दिन लेट अदा करेंगे और ज़कात देने में 1 दिन की ताखीर भी जायज़ नहीं है, नाजायज़ है, हराम है, गुनहगार होगा। इसलिए चांद की तारीखों का एतबार किया जाता है और चांद ही की तारीख का एतबार करना चाहिए। अब सवाल ये आता है, हम तो ज़माने से देते आए और हमें तो कुछ याद नहीं कि कब हम मालिके निसाब हुए थे। तो अब ये तो हमारी सुस्ती और काहली की वजह से हुआ, तो इसका खामियाजा तो हमें भुगतना है, क्योंकि क्यों नहीं हमने सीखा,
لیکن آسانی شریعت نے یہ فرمائی ہے کہ ہم اپنا اندازہ لگائیں اور اپنے اندازے سے تھوڑا سا زائد کر کے اس کو زکوٰۃ کو پورا کریں۔ اگر ہمیں 20-25-30 سال کا یاد ہے کہ تب سے میں مالک نصاب ہوا ہوں، اس حساب سے کیلکولیٹ کریں کہ ان سالوں میں کتنے دنوں کا فرق آیا اور اس حساب سے کتنا ہونا چاہیے، اس کو زیادہ کرے اور آج سے وہ یہ شروع کر دے کہ ہم آج سے لے کر اپنی زندگی تک چاند کی تاریخ سے زکوٰۃ ادا کریں گے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ صرف رمضان میں نکالنا، اس میں بہت غلطی کرتے ہیں لوگ، لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ رمضان میں نکالیں، یہ انتہائی بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ آپ فرض کریں اگر کوئی شخص رمضان سے پہلے مہینہ آتا ہے شعبان کا، شعبان میں کوئی مالک نصاب ہوتا ہے تو زکوٰۃ کب فرض ہوگی؟ اگلے سال کا شعبان، رمضان سے پہلے۔ اب اگر وہ یہ سوچے کہ میں رمضان میں دوں تاکہ مجھے 70 گنا ملے، تو یہ غلط فہمی ہے اس کی۔ جتنے دن لیٹ کرتا جائے گا وہ، اتنا گناہ میں وہ ملوث ہوتا جائے گا۔ اب اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ نہیں، میں رمضان کا ثواب بھی پاؤں اور زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے، تو شریعت نے یہ آسانی رکھی ہے کہ آپ وقت سے پہلے زکوٰۃ دے دیں۔ مان لیجئے کہ کوئی شخص رمضان کے بعد مالک نصاب ہو رہا ہے، جیسے شوال میں، تو اب کیا ہے کہ وہ اس کا سال تو گزرے گا شوال میں، عید کے مہینے میں ایک سال ہو رہا ہے۔ اگر وہ چاہے تو ایک سال پر جو اس کی زکوٰۃ بنتی ہے وہ رمضان میں دے دے، پہلے ہی دے دے، ایک مہینہ پہلے دے دے، 10 مہینہ پہلے، وہ اس کے اوپر ہے۔ اور پھر جب سال آئے تو دیکھے کہ جو ہم نے زکوٰۃ رمضان میں پہلے سے دے دی ہے برابر ہے یا کم زیادہ ہے، اگر کم ہے تو اب دے دے، اور زیادہ ہے تو آئندہ اس کو اس میں اپنی زکوٰۃ میں کیلکولیٹ کر سکتا ہے۔ اس مسئلے کو اگر آپ سمجھنے میں دشواری محسوس کر رہے ہیں تو میں دوبارہ کہہ دوں، چاند کی تاریخ کا اعتبار کرنا ہے اور اس میں رمضان ہی میں دینا ہے، یہ نہیں سوچنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر کوئی شخص رمضان سے پہلے مہینے میں مالک نصاب ہو گیا تو اسے ابھی دینا ضروری ہو جائے گا۔ یعنی مان لیں رمضان سے پہلے کا مہینہ شعبان ہے، اگر کوئی شخص 15 شعبان کو مالک نصاب ہوتا ہے، سال گزر گیا، 15 شعبان پر اس کا سال گزر گیا، تو 15 شعبان کو زکوٰۃ واجب ہو گئی اس پر، اب تاخیر یعنی دیر نہیں کر سکتا۔ اگر دیر کرے گا تو گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوگا، گناہ کبیرہ کا اس پر گناہ ہوگا، بڑا گناہ ہوگا یہ۔ تو 15 شعبان کو، رمضان کا انتظار نہ کرے۔ اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ ہمیں رمضان کا ثواب ملے تو 15 شعبان پہ اپنی سال کی زکوٰۃ نکال دیں، اب اگلے 15 شعبان کو اس کی جو زکوٰۃ بنے گی وہ بھی رمضان میں نکال دیں، تو اگلے 15 شعبان کو اسے زکوٰۃ نہیں دینی پڑے گی کیونکہ وہ پہلے سے ہی رمضان میں دے چکا ہے۔ بہرحال اگر آپ الگ الگ بھی ہم سے مسئلہ پوچھیں گے تو ہم اپنے اعتبار سے بتانے کی کوشش کریں گے، لیکن یہاں پر بتانا یہ تھا کہ ہمیں زکوٰۃ دینے میں چاند کی تاریخ کا اعتبار کرنا چاہیے۔ اب ہم اس بات پر آتے ہیں کہ مالک نصاب ہوتا کون ہے، کون شخص مالک نصاب ہوگا، کتنا مال ہونا چاہیے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ 52.5 تولہ چاندی اور 7.5 تولہ سونا، اگر یہ ہے اس کی ضرورت سے زائد تو وہ مالک نصاب ہوتا ہے۔ 7.5 تولہ سونا، 52.5 تولہ چاندی، یہ 52.5 تولہ اور 7.5 تولہ گرام میں کتنا ہوتا ہے، اگر ہم یہ سمجھ جائیں گے تو انشاءاللہ ہمیشہ یاد رہے گا۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جو پیمانہ نکالا گیا، جو چیز، جو کسوٹی تیار کی گئی، اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ شریف میں یہ لکھا ہے کہ 52.5 تولہ یہ 56 روپے چاندی بھر ہوتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جو چاندی کے سکے چلتے تھے، وہ چاندی کے سکے 56 سکے اور 52.5 تولہ یہ برابر ہوا کرتے تھے۔ اب اگر ہم یہ جان لیں کہ وہ 56 سکوں کا جو ایک سکہ ہوتا ہے وہ کتنے گرام کا ہوتا ہے، تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ 56 سکے کتنے گرام کے ہوتے ہیں، تو یہ معلوم ہو جائے گا کہ 52.5 تولہ کتنا ہوتا ہے۔ تو 56 سکے
जो चलते थे आला हजरत रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में, एक सिक्के का जो वज़न होता था 11.664 11.664 ये एक सिक्के का वजन है 11 ग्राम 11 ग्राम्स 11 ग्राम 664 मिलीग्राम। अब अगर इसको हम 56 में मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका जो वजन आएगा 653 ग्राम 184 मिलीग्राम 653.184 653 ग्राम 184 मिलीग्राम, ये चांदी का वजन हो गया। 7.5 और 52 ये जो है ना 7.5 7 times 52 होता है। 7.5 को अगर हम 7 मरतबा मल्टीप्लाई करेंगे या 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 52 होता है। तो इससे हमें यह समझ में आता है कि 653 ग्राम 184 मिलीग्राम को अगर हम 7 से डिवाइड कर दें तो हमें 7.5 तोला की मिकदार और ग्राम मालूम हो जाएगा। तो अगर हम डिवाइड करेंगे तो 7.5 तोला का जो वजन बनेगा वो बनेगा 93.312 93 ग्राम 312 मिलीग्राम। इतना हिसाब अगर समझने में दिक्कत होगी तो उसका सीधा सीधा सा जो याद रखने का फार्मूला है वो ये है कि आप ये याद रखें कि 56 रुपए भर चांदी जो आला हजरत जमाने में 56 रुपए चलते थे, तो 56 का याद रखें लफ्ज 56 और एक सिक्का उसका ग्राम याद रखें, बाकी तो आप गुणा भाग सब कर लेंगे। तो एक सिक्के का जो वजन हुआ करता था, और आज भी वो सिक्के पाए जाते हैं, आला हजरत के जमाने के जो सिक्के आप लेंगे उसको वजन करेंगे तो आपको 11 ग्राम 664 मिलीग्राम का वो सिक्का मिलेगा, यानी 11.664। तो ये हम उसको मल्टीप्लाई करके और डिवाइड करके उसका मामला निकाल सकते हैं। अब अगर हमें इसको रकम में निकालना है तो समझदार लोग जानते होंगे, लेकिन और लोगों को समझाने के लिए हम बताएं कि आपको सिर्फ इतना देखना है कि आप जिस शहर में हैं उस शहर में सोने या चांदी का 1 ग्राम का क्या मामला है। 1 ग्राम का 1 ग्राम कितने रुपए में आपको मालूम हो गया तो वो रुपया आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो निकल आएगा। मान लीजिए मैं अंदाजा तो नहीं लगा सकता, लेकिन मान लें अगर 1 ग्राम चांदी 1 ग्राम चांदी आपकी 1000 आपकी 100 रुपए की हो, 40 रुपए की हो, 1 ग्राम चांदी आपकी 40 रुपए की हो, तो 40 × 653 653 और वो हमारा हिसाब आ जाएगा। तो 1 ग्राम का अगर हमें मालूम हो जाए तो 653 ग्राम का भी मालूम हो जाएगा। अब ज़कात किस एतबार से निकालें, सोना या रकम जो कुछ भी हो उसको हम 40वां हिस्सा कर दें, यानी हम उसको 40 से डिवाइड कर देंगे, 40 से भाग दे दें, तो वो हमारी ज़कात निकल आएगी, जिसको हम 2.5% भी बोलते हैं, या यूँ कह लें 40वां हिस्सा। किसी भी माल का 40वां हिस्सा हमें निकालना होता है। तो जो भी हमें जिस चीज़ से भी ज़कात निकालनी है, अगर हमें पैसों की ज़कात निकालनी, मान लीजिए 10, 20 लाख, 75 लाख जितने भी ज़कात आपको निकालनी, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान अच्छे अच्छे लखपति और करोड़पति हो गए आप, तो आपको 10 करोड़ जितनी भी ज़कात निकालनी है तो उसको आप 40 से डिवाइड करेंगे, 40 से डिवाइड करेंगे और आपकी ज़कात कितनी निकालनी है वो आ जाएगी। तो ज़कात, अभी कुछ लोग बाद में आए हैं तो मैं उनको फिर याद दिलाऊं, ज़कात का मामला चांद की तारीख से है और हमें चांद ही की तारीख का एतबार करना चाहिए, नहीं तो हम इसमें गुनाहगार हो जाएंगे। और जो अब तक की नहीं करते आए वो अपना हिसाब अपना वो कैलकुलेट करें और देखें कितना फ़र्क आया है और उसको बराबर करें। ज़कात के ताल्लुक से धीरे धीरे मसाइल आपको बयान होते रहेंगे। आपके जहन में कोई मसाला आए तो आप हमसे फ़ोन पर या मस्जिद में या अपने एतबार से राब्ता करते रहें। रोज़े के ताल्लुक से कुछ मसले आप तक मैं और पहुंचा दूं। देखें कि कभी कभी ऐसा होता है कि इंसान सोता रह गया और फज्र के वक्त में उठा,
तो फज्र के वक्त में अगर उठा है तो अब वो क्या करे? तो अगर उसने कुछ खाया पिया नहीं है, मुझे हैरत होती है कुछ मुसलमान ऐसा भी समझते हैं कि अगर कुछ खाएगा पिएगा नहीं तो रोज़ा ही नहीं होगा। बहरहाल खाना पीना ज़रूरी नहीं है, सहरी करना सुन्नत है और सहरी छोड़ना ये मकरूह है, ये बेहतर काम नहीं है। ऐसा नहीं है कि हम सहरी नहीं करेंगे तो बाजे बच्चे ऐसी ज़िद करते हैं, घर वाले बच्चों को रखवाते हैं तो नहीं हम सहरी नहीं करेंगे, हम बगैर सहरी के रख लेंगे, या बहुत हट्टे कट्टे हैं तो हम बगैर सहरी के रख लेंगे, कोई पहलवानी नहीं है। बात है सुन्नत रसूल की, सहरी खाना सुन्नत है इसलिए हम सहरी करते हैं, और इफ्तार करना सुन्नत है इसलिए इफ्तार करेंगे। तो सहरी फज्र के वक्त में अगर हम उठें तो हम जो नियत करेंगे उसमें दो बातें लिहाज करने की हैं। एक ये कि हम नियत जो करेंगे उसको हम आपको हिंदी में बता रहे हैं और आप उसको अपनी ज़ुबान में कर सकते हैं। अगर हम सहरी का वक्त ख़त्म हो गया और ख़त्म होने के बाद उठते हैं तो नियत क्या करेंगे? नियत की मैंने आज के रोज़े की, ठीक है, आज के रोज़े की, क्योंकि वक्त निकल चुका। अगर आप सहरी के वक्त में नियत करते तो कहते नियत की मैंने कल के रोज़े की। अच्छा एक चीज़ और है कि अगर आप या कोई भी ये कह दे, ये जैसे मान लीजिए कोई 8 बजे उठा या 7 बजे उठा, 6 बजे उठा, जितने बजे भी फज्र के वक्त में उठा, उसने कहा अब से मैं रोज़ादार हूँ, यानी अब जब उठा हूँ मैं अब से मैं रोज़ा, तो उसका रोज़ा नहीं होगा क्योंकि 8 बजे से रोज़ा नहीं। तो जब वो उठे तो वो ये नियत करे कि मैं सुबह सादिक से रोज़ेदार हूँ, सुबह से रोज़ा मगरिब तक होता है, यानी जब से फज्र शुरू हुई है उस वक्त से लेकर और मगरिब तक रोज़ेदार रहता है, ये रोज़े का पीरियड है। तो अब ये नियत करेगा कि मैं सुबह सादिक से रोज़ेदार हूँ, ये नियत नहीं करेगा कि मैं अब से रोज़ा रख, अब मैं उठाऊँ अब से मेरा रोज़ा है, ऐसा नियत करेगा तो नियत ही नहीं होगी। तो एक चीज़ तो ये कि अगर फज्र के वक्त में आप नियत करेंगे तो यूँ कहेंगे नियत की मैंने आज के रोज़े की, और ये नहीं कहेंगे कि मैं अब से रोज़ेदार हूँ, बल्कि नियत ये होगी कि मैं सुबह सादिक से रोज़ेदार हूँ, उठा नहीं था सहरी नहीं की थी। और सहरी के वक्त में अगर आप सहरी कर रहे हैं तो ये भी एक नियत है, नियत कहते हैं दिल के पक्के इरादे को। अहनाफ के यहाँ नियत ज़ुबान से कहना शर्त नहीं है, और शवाफे के यहाँ ज़ुबान से शर्त है, ज़ुबान से कहेंगे नियत करेंगे बाकायदा तो नियत होगी, वरना नियत नहीं होती है। तो अहनाफ के यहाँ यह है कि आप सहरी कर रहे हैं तो रोज़े ही के लिए कर रहे हैं, ये भी एक नियत है, ठीक है। अगर कोई शख्स भूल से खा पी लेता है, तो किसी ने मुझे बताया कि किसी साहब ने भूल से खा लिया तो उन्होंने फिर खाया, बोले रोज़ा तो गया अब और खाओ। तो अब क्या है कि रोज़ा में अगर भूल से खा पी ले तो हदीसे मुबारक सुनिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर कोई भूल से खा पी ले तो उसका रोज़ा नहीं जाता क्योंकि उसे अल्लाह ताला ने खिलाया पिलाया। और एक बहुत ज़रूरी बात मैं आपको बताऊं, और देखिए कि इस्लाम कितनी आसानी पैदा करता है। देखिए आप, अगर कोई शख्स खा पी रहा है रोज़े की हालत में तो क्या आप उसे बताएंगे कि आप रोज़े से हैं और मत खाइए? क्या आप बताएंगे? तो इस्लाम ये कहता है, मसला ये है, आप ये देखें कि जो शख्स खा पी रहा है, रोज़ेदार खा रहा है, वो कमज़ोर है या तंदुरुस्त है? उम्र का मतलब नहीं है, यानी कमज़ोर है, ज़ईफ, बीमार या तंदुरुस्त है, ठीक है। अगर आपको मालूम है कि ये खा पी रहा है, अगर नहीं का खाएगा पिएगा तो इतना कमज़ोर है, चल फिर नहीं पा रहा, उठा बैठा नहीं जा रहा है, तो इसे ना खाने से और दिक्कत होगी, तो उसे खाने दें। समझ रहे हैं आप मसला? कि अगर कोई कमज़ोर शख्स जो अगर ना खाता तो वो दिक्कत में पड़ जाएगा। तो अगर आप देख रहे हैं तो आपका तजर्बा, आपका आपकी राय ये कह रही है कि इसे बताया ना बताया जाए, खा लेने दो, तो आपको इजाज़त है कि आप उसे ना टोकें, उसे खाने दें। और अगर आपको लग रहा है कि ना खाएगा तो रोज़ा रख लेगा, तो आप उसे बताएं अरे भाई आप रोज़ेदार थे या रोज़ा है और आप भूल से खा रहे हैं, ये ध्यान रखें। तो
इस्लाम ने कमज़ोर लोगों का यहाँ पर ख्याल किया है, तो हमें रोज़ेदार को टोकते वक्त ये देखना चाहिए कि क्या वो रोज़ा, रोज़े में जो खा रहा है, खा अगर नहीं खाएगा तो रोज़ा रख पाएगा या नहीं रख पाएगा। बहरहाल ये मसला बहार शरीयत फतावा रज़विया जैसी किताबों में आपको मिल जाएगा। टूथब्रश और आपका पेस्ट कोलगेट वगैरह जो कुछ भी हैं, जो लिक्विड या पाउडर टाइप के होते हैं, इसे आप रोज़े की हालत में इस्तेमाल ना करें। इसके जो बारीक बारीक से छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, ये हलक से उतर जाएंगे तो रोज़ा टूट जाएगा, ठीक है, अगर उतर जाएंगे तो रोज़ा टूटेगा। तो इससे परहेज करें और इसके बजाय आप मिसवाक का कसरत से इस्तेमाल करें। और आप ये देखें कि अगर आप मिसवाक इस्तेमाल करते हैं तो जो नमाज मिसवाक के साथ पढ़ी जाती है, जो नमाज मिसवाक करके पढ़ी जाती है, उस नमाज को 70 गुना सवाब मिलता है बगैर मिसवाक से। अगर मिसवाक नहीं की है और आपको एक सवाब मिलेगा तो मिसवाक करके नमाज पढ़ने में आपको 70 सवाब मिलेंगे। तो मिसवाक करना वैसे भी जो है सुन्नत है, वुजू के लिए और नमाज के लिए। तो हमें रोजे की हालत में जरूर इस चीज का ख्याल करना चाहिए कि हम मिसवाक के पाबंद बने और हम अपने मुसलमान भाई को तकलीफ ना दें, और महसूस करें कि अगर हमारे मुंह से बदबू आ रही है तो हम एक मुनासिब फासले से, एक डिस्टेंस से बातचीत करें। ऐसा ना हो कि हम जो है करीब से बात करें और हमारी स्मेल से उसे नुकसान हो जाए और उसे तकलीफ पहुंचे। मोमिन का दिल कभी नहीं दुखाना चाहिए। औरतों के ताल्लुक से ये मसला पूछा जाता है कि अगर उन्हें पीरियड आए तो रोज़ा रखें या ना रखें। देखिए, अगर पीरियड आते हैं रोज़े की हालत में तो रोज़ा ख़त्म हो गया। मान लीजिए आज किसी ने रोज़ा रखा, किसी औरत ने, और अभी उसको पीरियड आ गया, उसका रोज़ा ख़त्म। पीरियड के हालत में रोज़ा नहीं रख सकती, और ये रोज़ा जो छूटेगा वो बाद में कज़ा करेगी। नमाज़ों की कज़ा हमारे यहाँ नहीं है अहनाफ़ के यहाँ। तो जो पीरियड के टाइम, जो पीरियड है उसमें जितने भी रोज़े होंगे वो बाद में कज़ा करेगी, लेकिन जैसे ही पीरियड आया वैसे ही उसका रोज़ा ख़त्म हो गया, तो वो अब खा पी सकती है। लेकिन एक पीरियड वाली औरतें या निफास वाली औरतें, बच्चे जन्ने के बाद जो आता है, और वो लोग जो बीमारी की वजह से रोज़ा नहीं रख पाते हैं, ये सब लोग खुलेआम नहीं खाएंगे पिएंगे, छुप कर खाएंगे। ऐसा नहीं है कि रोज़ा रखने की, रोज़ा छोड़ने की इजाज़त मिल गई तो अब जब जी चाहे खाओ, ऐसा नहीं है, जहाँ जी चाहे खाओ। बल्कि आप ऐसी जगह खाएंगे जहाँ रोज़ेदार ना देख रहे हो। और याद रखें, वो लोग जो रोज़ा जानबूझकर छोड़ते हैं और खाते पीते हैं, उनके लिए मसला ये याद रखने वाला है कि अहनाफ के यहाँ तो ये मसला है कि अगर कोई शख्स जानबूझकर खुले आम खाए पिए तो उसे कत्ल कर दिया जाए। इतना सख्त और इतना बड़ा जुर्म है, लिहाजा हमें रोज़ा छोड़ना और खुले आम खाने पीने से परहेज़ करना चाहिए। और ये ऐलान कि फज्र के बाद और जोहर के बाद मसाइल बयान होंगे, और इंशाअल्लाह अल-अज़ीज़ मशवरा हुआ तो इशा के बाद, तरावी के बाद मसाइल बयान होंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपको मुनासिब लग रहा है और लग रहा है कि आपको आपकी ज़रूरत की जानकारी मिलेगी तो आप उसमें शिरकत फरमाएं। अल्लाह ताला से दुआ है हमसे जो बोलने में गलती उसे माफ़ फरमाएं। अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमको सही तरीके से इल्म दीन सीखने, सिखाने, उस पर अमल करने, उसको याद रखने की तौफीक रफ़ीक अता फरमाएं। अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारे इस महीनों को, हमारे इस इबादतों को कबूल फरमाएं।